कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? नहीं। म्यूजिक अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। पैसा ही पैसा होगा। अच्छा हमको सिखा रिया। ये फंस गया सीएम। कुछ तरीका है भीख मांग। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। झूठ बोल रहा है। और 50 रुपया कट ओवर एक्टिंग की वजह से। हमारे में तेरे बाप को मत सिखा। चीटिंग करता है तू। चीटिंग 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 करता है तू। मस्त जोक मारा रे। ये हंस रे हलकट हंस। मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे। रख रख तेरी माँ की रख। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। अरे कहना क्या चाहते हो?